हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो काफ़ी टाइम से मैं अपनी कार में एक प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ। स्टीयरिंग के पास से आवाज़ आती है एंड वो अभी तक फिक्स नहीं हुई है। एक्चुअली मतलब वो लोग आइडेंटिफाई नहीं कर पाए कि क्या प्रॉब्लम है ये, कि स्टीयरिंग के पास से आवाज़ आ रही है। तो डैशबोर्ड खोल के चेक कर लिए, स्टीयरिंग यहाँ पे खोल के चेक कर लिए नीचे पे, बट अभी तक इसका रिजोल्यूशन नहीं ढूंढ पाए हैं, सॉल्व भी नहीं हुई ये प्रॉब्लम। मतलब हल्का हल्का जैसे रोड में भी गड्ढा आता है ना, उसमें भी आवाज़ करता है, बहुत इरिटेटिंग है। मतलब एक रैटलिंग साउंड तो है ही कार में ऑलरेडी, जो चौथे पांचवे गियर में म्यूजिक ना चलने पे आवाज़ आती है, बट अब उसको इग्नोर करना सीख गया हूँ। लेकिन आपको सुनाता हूँ, थोड़ा आगे पे एक आवाज़ आएगी, ठीक है ना। अभी देखने से हल्का डाउन है रोड पे, तो वहाँ पे आवाज़ आएगी, स्टीयरिंग के पास से आएगी। देखना, अभी यहाँ पे साइड पे कुदाता हूँ, सुने होंगे आप किस तरीके की आवाज़ आ रही है। मतलब कहीं भी थोड़ा बहुत गड्ढा आता है ना, तो आवाज़ करती है कार। यहाँ पे तो नहीं करेगी ज़्यादा, कहीं भी छोटा सा गड्ढा आ गया वहाँ पे आवाज़ करेगी। तो अभी मैं फिर से शोरूम ले जा रहा हूँ। आपको मैं एक छोटी सी क्लिप दिखाता हूँ, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ से आवाज़ आ रही है, ठीक है। आप उसको देखिएगा। ये देखो, मैं इस प्रॉब्लम को बोल रहा था। ये प्रॉब्लम भाई, आपकी कार में ये प्रॉब्लम नहीं होगी, तो आज मैं दिखाता हूँ। मैंने इसकी आइडेंटिफाई कर ली कहाँ से आवाज़ आ रही है, तो इसको अपन दिखाते हैं एंड लेट्स चेक कि वो बना पाते हैं कि नहीं आज फिर से, बिकॉज काफ़ी इरिटेटिंग लगता है यार। तो आज चलते हैं बनवाने। मैंने यही चीज़ उनको भी बताई, तो ये चीज़ मैं उनको क्लिप भी शेयर किया उनसे, सर्विस सेंटर वालों से। तो अभी मैं आज जाऊँगा उसको बनवाने, तो उसके बाद देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व होती है कि नहीं। स्टीयरिंग बॉक्स क्यों ना चेंज करना पड़े, कर दें भाई, लेकिन ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जानी चाहिए। बिकॉज ये देखो सॉरी, ये सब जगह से, मतलब यहाँ से अंदर से आवाज़ आना, मतलब हल्का ऐसे से हिलाने में भी आवाज़ आती है स्टीयरिंग, बट ऐसे चलती रोड में भी थोड़ा मतलब छोटे मोटे गड्ढे आते हैं। क्या बताऊँ, मतलब रैटलिंग साउंड तो ऑलरेडी है ही, बट उसको अपन इग्नोर करना सीख गए हैं। अभी सुनना ना, सुनाई देगा यहाँ से, जैसे कि कुछ अंदर प्लास्टिक पार्ट ढीला हो, इस तरीके की आवाज आती है। आपने सुना होगा। ये देखो, सिर्फ ऐसी रोड में आवाज आ रही है। तो फाइनली शायद इसकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। मैं आपको अपडेट कर दूंगा बनवाने के बाद। आज जाऊंगा सर्विस सेंटर, तो उसके बाद मैं अपडेट कर दूंगा आपको, क्योंकि काफ़ी इरिटेटिंग लगता है ना यार। मतलब आप बिना म्यूजिक के चल रहे हो एक प्रीमियम हैचबैक में, इन छोटी मोटी प्रॉब्लम। ये अल्ट्रोज ओनर्स को नहीं आई होगी ये प्रॉब्लम, मेरी कार में शायद है ये प्रॉब्लम। आप चिंता मत करिए, किसी और अल्ट्रोज में नहीं होगी। पता चल रहा है ये खरीद ही नहीं रहे मेरी वीडियो देख के, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये बहुत समय बाद आई ये प्रॉब्लम, पता नहीं क्यों होता है, कुछ कार में हो जाता है। फिक्स भी हो जाएगी। इसके पहले वो आइडेंटिफाई नहीं कर पाए थे प्रॉब्लम को, बट मैंने स्टीयरिंग एक दिन हिला के ऐसे देखा। आपको एक छोटी सी क्लिप दिखाता हूँ, उसमें आप देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। ओके, तो अब एक बार वहां जाके अपन देखते हैं। तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा एंड उसके बाद प्लीज प्रेस द बेल आइकन। तो अभी आप देख सकते हैं सर्विस सेंटर वाले मेरी कार चला रहे हैं एंड उनको भी ये प्रॉब्लम फील हुई, जो कि मैंने इनको बताया है। स्टीयरिंग हिलाने से भी आवाज़ आती है एंड चलती कार में भी आ रही, छोटे छोटे गड्ढों में। तो अब इनको DIR कुछ रिपोर्ट सेंड करते हैं, जिसमें अप्रूवल मिलने के बाद स्टीयरिंग कॉलम पूरा चेंज हो जाएगा, स्टीयरिंग बॉक्सेस का। तो कुछ दिन वेट करते हैं एंड उसके बाद मैं फिर से वीडियो बनाऊंगा कि सही से ये प्रॉब्लम फिक्स हो गई कि नहीं। सो सब्सक्राइब करिएगा एंड उसके बाद प्लीज़ प्रेस द बेल आइकन। बाय बाय, थैंक यू सो मच।